today's word is skirmish. Now, what does skirmish mean? Skirmish means fight between two group of peoples, or it is usually a war, a sort of war between two armies along some movements or something. जैसे इंडिया पाकिस्तान, इंडिया चाइना, आर्मीज की फ्लीट लड़ती रहती है. याद कैसे करेंगे? स्क्रिमिश, एक स्कर्ट लेने एक मिस गई और दो सेल्समैन लड़ पड़ते हैं, उनको स्कर्ट कौन दिखाएगा? वॉच द वीडियो. Skirt. Miss. मिस कैसे हो? हाउ आर यू? आई एम फाइन. मेरे को वो स्कर्ट चाहिए. स्कर्ट मैं लाऊंगा मिस के लिए. मैं लाऊंगा मैं लाऊंगा मैं लाऊंगा मैं लाऊंगा मैं लाऊंगा. चले जा, बोला ना क्या है, मर के क्या है, तू साला क्या